माइक्रोवेव ओवन, इसके ऊपर बहुत से सवाल पूछे हैं कि क्या इसमें रेडिएशन होती है, क्या इसमें खाना सेफ होता है, क्या प्रेगनेंट ख़वातीन क्या इसको यूज़ कर सकती हैं। इसमें यह है कि ये रेडिएशन उस तरह की नहीं है जो फूड को ख़राब करे। कुछ आइटम में थोड़ा बहुत असरात आ सकता है, लेकिन ज़्यादातर फूड उसमें ख़राब नहीं होता, बार बार गर्म करना मना होता है। बेसिकली ये होता कैसे है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड बनता है, इसके अंदर वाटर मॉलिक्यूल जो होता है उसको टाइट्रेट करता है वाइब्रेशन, उसकी वाइब्रेशन से ये जो होता है ना ये वो हीट अप हो जाता है।